एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल पीके मेडिसिन में। आज हम बात करने वाले हैं खांसी कितने प्रकार की होती है और कौन सी खांसी में हमें कौन सी सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जनरली खांसी दो प्रकार की होती है। पहला ड्राई कफ, जिसे हम सूखी खांसी कहते हैं या नॉन प्रोडक्टिव खांसी कहते हैं। दूसरी खांसी की प्रकार जो होती है वो होती है वेट कफ, जिसे हम बलगम वाली खांसी कहते हैं या प्रोडक्टिव खांसी कहते हैं। तो पहले हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में। तो ड्राई कफ भी जो है वो भी तीन प्रकार की होती है। पहली वैसी खांसी जिसमें केवल खांसी होती है, गला सूख जाता है, गले में खराश रहती है, तो उसे हम सूखी खांसी के रूप में जानते हैं। वैसे कंडीशन में हम डेक्स्ट्रामोर्फेन कंपोजिशन वाली जो सिरप होती है उसका इस्तेमाल हम करते हैं। जैसे कि आप एग्जांपल में ले सकते हैं कोरेक्स DS, इसमें डेक्स्ट्रामोर्फेन पाया जाता है। अब दूसरी सिरप की बात करें तो हम प्रीटोन CS का भी इसके साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्रीटोन CS का इस्तेमाल में करने से पहले हमें ये जानना होगा कि वैसी खांसी जो गले में दर्द हो, नाक से पानी आए, आँख से पानी आए, तो उसमें डेक्स्ट्रामोर्फेन के साथ साथ क्लोराफेनामिन भी दिया जाता है। तो वैसे कंडीशन में कोरेक्स DS या प्रीटोन CS भी हम दे सकते हैं। अब तीसरी बात करें, वैसी खांसी जिसमें आँख से पानी आए परंतु नाक जाम हो जाए, हमारा साइनस ब्लॉक हो जाता है, वैसे कंडीशन में सांस लेने में दिक्कत होती है, उसमें डेक्स्ट्रामोर्फेन और क्लोराफेनामिन के साथ साथ फिनरामिन भी ऐड किया जाता है। फिनरामिन का वर्क जो है वो हमारे साइनस की सूजन को कम करती है, जिससे हमें सांस लेने में आसानी हो जाती है। वैसे कंडीशन में हम जिस सिरप का इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है आस्ताकाइन DX, या किसी भी दवा के दुकान में आसानी से उपलब्ध रहती है। अब बात करेंगे हम एक और खांसी है जिसमें खांसी तो कम आती है परंतु जब आती है तो पेशेंट को उल्टी हो जाती है, जिसे हम काली खांसी के रूप में जानते हैं। काली खांसी जो है उसमें हम लीवोपरासिटिन या फेंडोजाइनेट के नाम से जो सॉल्ट वाली दवा होती है, जो कि ग्रिलिंटस L के नाम से जानते हैं, उसका हम इस्तेमाल करते हैं। अब दोस्तों हम जानेंगे इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों 5 साल से लेकर 14 साल तक के उम्र के बच्चे 5 ml 3 बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। 5 ml दोपहर, 5 ml शाम और 5 ml सुबह, यानी 3 टाइम। यदि खांसी ज़्यादा हो तो इसे 4 टाइम भी दिया जा सकता है। अब हम बात करेंगे 14 साल से ऊपर। तो 14 साल से ऊपर 10 ml 3 बार, यानी 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे वेट कफ के बारे में। वेट कफ एक बलगम वाली खांसी है। इस खांसी में दोस्तों सांस लेने में दिक्कत होती है, छाती में घरघराहट की आवाज़ आती है, और ये इसलिए होता है क्योंकि हमारे छाती में बलगम भरा होता है, सांस की नली में सूजन आ जाती है। तो वैसे कंडीशन में 2 तरह की दवाई चलती है, आप समझिए। पहला जो है ब्रोंकोलाइटर जिसे कहते हैं, और दूसरा एक्सपेरोटेंट, यानी दोनों का अलग अलग काम है। तो ब्रोंकोलाइटर में सल्बूटामोल पाया जाता है, लीवोसल्बूटामोल और टर्बुटालिन। और एक्सपेरोटेंट में जो है इसमें भी 4 प्रकार की सॉल्ट पाई जाती है। तो पहला है एम्ब्रोक्सल है, सोडियम साइट्रेट है, ब्रोमैक्सिन है और गुआफेंसिन है। तो गुआफेंसिन जो है यह फेफड़े में जकड़े हुए बलगम को निकालने का काम करती है, और लीवोसल्बूटामोल जो है वह सांस की नली की सूजन को कम करती है और सांस लेने में हमें आसानी हो, ये सुविधा हमें प्रदान करती है। तो वैसे कंडीशन में हम एस्कोरिल LS का इस्तेमाल कर सकते हैं या मैकबेरी LS का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब LS का मतलब लीवोसल्बूटामोल जिस साल्ट में हो वो सिरप हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कभी कभी ऐसी होती है
कि हमारी खांसी न सूखी होती है न बलगम वाली होती है, तो वैसे कंडीशन में हम गिरलिंगटस का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि गिरलिंगटस में डेक्स्ट्रामोरोफेन और गुआफेंसिन दोनों कंपोजिशन पाई जाती है। साथ में क्लोराफेनामेन मेल्टेड जो है यह भी पाई जाती है। तो दोस्तों अब इसकी हम डोज जान लेते हैं। तो सबसे पहले 4 साल से लेकर 6 साल तक के बच्चे को 3.5 ml 3 बार दिया जा सकता है। 5 साल से लेकर 14 साल तक के बच्चे को 5 ml 3 बार दिया जा सकता है। यदि खांसी ज़्यादा हो तो 4 बार भी दिया जा सकता है। अब हम बात करेंगे 15 साल से ऊपर। तो 15 साल से ऊपर 10 ml 3 बार सिरप को दिया जा सकता है, और यदि खांसी ज़्यादा हो तो 4 बार भी दिया जा सकता है। तो दोस्तों यह थी हमारी जानकारी कि कौन सी खांसी में कौन सी सिरप का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे हम नए वीडियो में नए मेडिसिन के साथ। धन्यवाद।